Hello, everybody. Welcome back to my YouTube channel, Answers to Why. Hope you all are good. So, guys, our today's question is, why do some people snore in their sleep? तो दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कुछ लोग खर्राटे क्यों मारते हैं नींद में। क्योंकि there is something जो हवा को रोकती है फ्रीली मूव करने से through the passage of their noses and mouths. Maybe उनका जो सोने का तरीका है वो गलत हो, और मे बी उनका जो वेट हो वो ज़्यादा हो, या ये भी हो सकता है उनको साइनस इन्फेक्शन हो. एंड समटाइम्स स्नोरिंग इज ब्रॉट ऑन बाय एज. सो गाइस, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया और इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक ज़रूर करना. And do comment, share and subscribe my video. Thank you.